जो दिल से उनके साथ
साहब, अकबर नजीर साहब के लिए लिबरेटर साकिब साहब ने नक्ल का मौका किया है, उसे मेरी हुसैनाबाद लिबरेटर साहब के इंतहाई शुक्रगुजार है। बाबा साहब जी हर सुनत के मुताज आलम जी हमारी दुआ है कि वो एयरपोर्ट से वापस चले गए हैं, अल्लाह उनकी तौफीकात में इजाफा करे। और आज की इस महफिल के इस सादतों में हम समझते हैं कि वो रूहानी तौर पर शरीक है। साथ ही हमें इस बात का भरपूर एहसास हो रहा है कि बहुत सारे ऐसे अफराद, ऐसे शख्सियात जो गुज़श्ता साल हमारी महफिलों की जीनत थी, आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं। खुसूसन इंतजामिया कमेटी के रूह रहा तमाम वजीर अली नकवी की कभी हम शिद्दत से महसूस कर रहे हैं, वो आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं। लेकिन मुझे यकीन है कि उनकी रूह हमारे साथ इस महफिल में शरीक है। मेरी दुआ है परवरदिगार वजीर अली नकवी को और खैर मोहम्मद वाले मोहम्मद उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनको जवाए आई मन ने मौका मौका फरमाए। इसके साथ ही मैं पाकिस्तान के नौजवान मराहवान जनाब महमूद हुसैन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ लाए और बाद राह इमाम आल मुकाम में कसीदा पेश करें। जनाब महमूद हुसैन साहब मारा।
زینب یزیدیت کے لیے اب بھی موت ہے
زینب کے زمانے میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زینب یزید جیب کے لیے اب کی موت ہے زینب کے ہر زمانے میں طاقت حسین کی یہ تھے جناب احمد سہر صاحب محترم سامعین کیونکہ باہر ہمارے گرامی کا جو مہمانوں میں گرامی بہت تشریف گھما ہے اور ادھر جگہ بھی ہے لہٰذا تھوڑا سا جگہ نکالنے کے لیے آپ لوگ سے استدعا ہے ایک گرامی کا جو مہمان صاحب فرمان علی خیال صاحب باور بن سلمان سب شبیر کے سجدے سے دفن ہوا بزم سرور میں جو ناواقف عذاب ہوا بزم سرور میں جو ناواقف عذاب ہوا بند اس شخص پہ رحمت کا ہر ایک باب ہوا بزم سرور میں جو ناواقف عذاب ہوا بند اس شخص پہ رحمت کا ہر ایک باب ہوا جب لکھا میں نے حسین ابن علی کاغذ پر جب لکھا میں نے حسین ابن علی کاغذ پر میرا بے سخن گوہر نایاب ہوا جب لکھا میں نے حسین ابن علی کاغذ پر میرا بے سخن گوہر نایاب ہوا مجھ پہ احسان ہے تیرا ذرا نوازی تیری مجھ پہ احسان ہے تیرا ذرا نوازی تیری ذرۂ خاک تھا میں صورت مہتاب ہوا ذرۂ خاک تھا میں صورت مہتاب ہوا ایک منظر کی محو دیدار تھا آنکھیں تھیں سمندر میری محو دیدار تھا آنکھیں تھیں سمندر میری کربلا دیکھ کے پرنور میرا خواب ہوا کربلا دیکھ کے پرنور میرا خواب ہوا نور شبیر کا پھیلا تو کہا حاطف نے نور شبیر کا پھیلا تو کہا حاطف نے علم کے شہر میں وا ایک نیا باب ہوا علم کے شہر میں وا ایک نیا باب ہوا دیکھ تاثیر ذرا خاک شفا کھاتے ہی دیکھ تاثیر ذرا خاک شفا کھاتے ہی مرض الموت سے بیمار شفایاب ہوا مرض الموت سے بیمار شفایاب ہوا رشک کوثر کو بھی رہ رہ کے صدا آنے لگا رشک کوثر کو بھی رہ رہ کے صدا آنے لگا اہل حق جامع شہادت سے جو سیراب ہوا اہل حق جامع شہادت سے جو سیراب ہوا مارکا شام کا کوفے کا حق و باطل کا مارکا شام کا کوفے کا حق و باطل کا بنت حیدر تیرے خطبوں سے فتح یاب ہوا مارکا شام کا کوفے کا حق و باطل کا بنت حیدر تیرے خطبوں سے فتح یاب ہوا شیر مرادوں کی پانی پانی کی صدا سن کے ہے پانی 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 کی صدا سن کے ہے پانی پانی علقمہ شرم سے خود دشت میں برکاب ہوا پانی پانی کی صدا سن کے ہے پانی پانی علقمہ شرم سے خود دشت میں برکاب ہوا پائے سجاد کی زنجیر گواہی دے گی پائے سجاد کی زنجیر گواہی دے گی ظلم کیا کیا نہ ہوئے کیسے وہ بیتاب ہوا ظلم کیا کیا نہ ہوئے کیسے وہ بیتاب ہوا سرخرو عزم ہوا زینب کبرا کے طفیل سرخرو عزم ہوا زینب کبرا کے طفیل سب شبیر کے سجدے سے ظفریاب ہوا سب شبیر کے سجدے سے ظفریاب ہوا موجودہ عشق عزا کا ہے یہ فرمان خیال موجودہ عشق عزا کا ہے یہ فرمان خیال گلشن ذہن تیرا باہر شاداب ہوا گلشن ذہن تیرا باہر شاداب ہوا پانی پانی کی صدا سن کے ہے پانی پانی القما شرم سے خود دشت میں برکا پانی پانی کی صدا سن کے ہے پانی پانی القما شرم سے خود دشت میں برکا ہوا فرمان خیال صاحب انتہائی خوبصورت زبان شعر پیش کر رہے تھے جن کا یہ شعر سننے کے بعد مجھے مشہد بدائمی کا متقع یاد آ رہا ہے مشہد بدائمی کا حکم فرمایا انہوں نے کہا ہے میں کیوں کہوں نہ ملا کشن کام کو پانی میں کیوں کہوں نہ ملا کشن کام کو پانی نہ تھا قبول ہی پینا امام کو پانی ترستے کیا شہر عالی مقام پانی کو ترس کے رہ گیا سبحان اللہ
हुसैन हुसैन मुफ्ती साहब को दावत देने से पहले तमाम रहनुमाए इकराम को ये पैगाम देना जरूरी समझता हूँ कि आज सुबह हजरत इस्लाम आगा सैद अली मुफ्ती साहब ने लाहौर से टेलीफोन किया और आप तमाम को सलाम पहुँचाया है। आगा साहब मोहतरम जो है काफ़ी अरसे से अलील होने के बावजूद वो यहाँ तशरीफ लाना चाहते थे लेकिन डॉक्टरों ने इजाज़त नहीं दी जिसकी वजह से इस महफिल में शरीक नहीं हो सके। उन्होंने आप सबसे दुआ की इल्तिमास की है, मैं गुनहगार भी उनके लिए दुआ करता हूँ कि परवरदिगारा आगा अली मुफ्ती साहब को मुकम्मल सेहत जारी अता फरमाए और उनका साया हमारे सरों पर तादीर कायम व कायम रखे। और साथ ही मैं हजरत इस्लाम आगा सैद मजार हुसैन आलम मुफ्ती साहब से इस्तेफा करता हूँ कि यहाँ तशरीफ लाए, अपना खुतबा इस्तकबालिया और बारगाह इमाम आली मुकाम में अपने जज्बात का इजहार फरमाए। जनाब आगा सैद हुसैन आलम मुफ्ती साहब सैद मजार हुसैन मुफ्ती साहब जिसमें सैयद कासिम शाह साहब
सैयद मुस्तफा शाह साहब, वजीर अली नकी, हमारे अजीज मामू थे यहाँ पे, सैयद असगर हुसैनी साहब और दीगर कसायत, ये बहुत से अफराद हैं जो आज मुझे नजर नहीं आ रहे, और इस महफिल में हमेशा शिरकत करने वाले आला सैयद सादिक शाह सदी मैदान से असलम जहाँ साहब के वालिद मुहतरम, वो एक दिन पहले इस दुनिया से गुजर गए, उन सबको हम आज थोड़ी देर के लिए याद करें और आपसे अपील करते हैं, तो मेरी दुआ है परवरदिगारा इस महफिल का कुछ अजर उन्हें भी इनायत फरमा, और हमें सेहत और सलामती के साथ आइंदा इन महफिलों में शिरकत करने की तौफीक अता फरमा, और मेरी गुजारिश है आपसे इन तमाम मरहूमिन के लिए एक मरतबा और साथ बहुत से अफराद ने मुझे कहा है जो बीमार हैं, देहक अबा अब्दुल्ला हुसैन अलैहिस्सलाम घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, ऑपरेशन हो चुके हैं, बीमार हैं, लहसिन में बीमार हैं, खुदा बंदा मैं थोड़ी सी बात जरा फिर क्या करूं, या रसूल अल्लाह 1400 साल पहले भी 3 शाबान को हुसैन की विलादत का दिन था, आज भी मजलूम करबला की विलादत का दिन 1400 साल बाद हम मना रहे हैं, क्या बात है कि 1400 साल पहले फितरस मुबारक पानी देने के लिए आए और फितरस को तो शिफा मिल जाए, आज हम अपने मरीजों की शिफा याबी के लिए हुसैन के वास्ते से दुआ करें, कैसे मुमकिन है हमें शिफा ना मिले, ये तो हमारा कसूर नहीं है, हम जमान और मकान के एतबार से दूर हैं, मुझे यकीन है देहक अब्दुल्लाह हुसैन और साथ दुआ करता हूँ जो बीमार हैं जिन्होंने इतबार से दुआ कही है नहीं कही उनको शिफा याब फरमा, बच्चों ने इतबार से दुआ कही है हमने इम्तिहान दिए हैं उनके जो इम्तिहान इम्तिहान है दुनियावी और आखिरी में कामयाब और कामरान फरमा, और सफर मुसाफरी पे असर फरमा, और हुसैनियत जहाँ जहाँ पर भी है, ये भी एक बात मैं अर्ज करता चलूं, इस महफिल में अहले तशय्यो भी है अहले सुन्नत भी है, चाहे वो अहले तशय्यो हो चाहे वो अहले सुन्नत हो हमारे लिए फर्क नहीं करता, लेकिन यकीन इस बात का जरूर है कि जितने शुरुआत है वो हुसैनी जरूर है, ये एक हुसैनियत है जिसके लिए हम जमा हुए हैं, अजीजान ये जो बात पैगंबर इस्लाम की मारूफ हो मशहूर हदीस अल हसन व अल हुसैन इमामा, ये दोनों इमाम है हसन और हुसैन, इनका मा औकादा चाहे ये खड़े हो जाए चाहे ये बैठे रहे चाहे बैठकर सुना कर लें तब भी इमाम है, चाहे खड़े होकर जहाद करें ये तब भी इमाम है, जरूरत इस चीज की है अजीजो, जरूरत इस चीज की है कि हम सबसे पहले इमामत को पहचाने की इमामत क्या है, अगर हमने इमामत को पहचाना तो फिर यकीनन हमने इमाम को पहचाना, अगर हमने इमामत को ही न पहचाना तो फिर अल्लाह तशरीफ फरमा है इमाम को हम नहीं पहचान सकते, जरूरत इस चीज की है कि सबसे पहले हम इमामत को पहचान, हम पहले इमाम अबुल अइमा अमीर अल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम से सवाल करते हैं कि मौला इमामत तो आपसे शुरू होती है आप बताएं इमामत क्या है, तो एक जुमले में इमामत की तारीफ, आज ये बात मुझे उम्मीद है कि आप इस महफिल से लेकर जाएंगे, एक चीज इरशाद फरमाया अल इमामतु निजामुल उम्मा, इमामत जो है उम्मत के एक निजाम का नाम है, अब तक मौला ने यह बता दिया कि इमामत एक निजाम का नाम है, यह तमाम
इमामत के परवाने इस मस्जिद में जमा है, तो आज इस बात को अगर आप लेकर के इतना समझूंगा हमारी मस्जिद कामयाब है, इमामत एक निजाम का नाम है, इमामत किसी फर्ज का नाम नहीं है, इमाम आठ दस बारह का नाम नहीं है, एक निजाम है। अब थोड़ा सा बताऊं इस निजाम में क्या चीज है, पूछे ना अली से के आप सुनाते हैं इमामत निजाम का नाम है, निजाम में से कुछ तो बताएं हमें ये निजाम क्या है। आप कलामे इमा को पढ़ते जाएं आपको निजाम समझ आ जाएगा, किरदार इमा को देखते जाएं आपको निजाम समझ आ जाएगा। मशहूर जुमला ये निजाम इमामत है जो आपने अपनी वसीयत में इरशाद फरमाया, क्या फरमाया, कूना लिज़ालिम खस्मा वली मज़लूम औला। इमामत ये है कि निजाम ये है, इमामत के निजाम में ये है जो इमाम को मानते हैं उनके किरदार में ये होना चाहिए कि वो अपनी जिंदगी में जालिम के लिए नंगी तलवार रहे और मजलूम के लिए मददगार रहे, जालिम और मजलूम को पहचाने। ये हमारी शरीयत फराइज में से है कि हम जालिम और मजलूम को पहचाने। कौन जुल्म कर रहा है और कौन है जो मजलूम बने हुए हैं, ये तो जो एक जुल्म और फरमानियत क्या है। इमाम ये भी फरमाते हैं कि जालिम से ये चीजें हैं इसमें, एक तो बात ये कि जालिम के मुखालिफ रहो, जालिम के दुश्मन रहो, ये नहीं है कि जालिम से दाल उतर रखो, नहीं। अच्छा भाई मुझे क्या तुम अपना जुल्म करते रहो, हम तो बैठे हैं यहाँ पे, नहीं। इमामत में ये चीजें नहीं है। अगर जुल्म होता है कोयटा में, जुल्म होता है कराची में, जुल्म होता है गिलगित में, जुल्म होता है हरामुश में, जुल्म होता है आपके निगर में इस वक्त जो जुल्म हो रहा है। अगर अली वाले हैं, अली अगर अली को पहले इमाम मानने वाले हैं, तो फिर इस निजाम में अगर कहना है तो फिर इरशाद ये होता है अली का कि भाई इन जालिमों के लिए नंगी तलवार बनो। ये कैसा जुल्म है, ये कैसी बर्बरियत है, कैसा है इजलास के बाद जो अफराद निगर में पकड़े गए उनको तो आराम से किसी को खराश तक न आई, लेकिन उसके बावजूद ऑपरेशन होता है नगर में और चिलास में चौदह मोमिन के कत्ल के बावजूद कोई ऑपरेशन नहीं होता। ये कोई सुन नहीं है, इसका इसमें जिस चीज का हाथ है इस पर जो जो खामोश है वो बीस जालिमों के फिर्स में मौजूद है। गिरफ्तार है,
तो जनाब ये वाकयात जो उधर हुए हैं ये कुदरत है, जहां पे जो जुल्म कर रहा हो उसके दुश्मन हो, जो जुल्म कर रहा है जालिम अगरचे मुसलमान हो, जालिम अगरचे शब जिंदेदार हो, रोजेदार हो, और मजलूम अगरचे यहूदी ही क्यों ना हो, जालिम के हामी रहो, मजलूम के मददगार रहो। ये है निजाम इमामत में। ये तो मैंने आपके खिदमत में एक चीज पेश की। अगर तारीख में उसका नमूना देखना चाहते हैं तो किताबें भरी पड़ी हैं। अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक दिन गजबनाक होते हुए मस्जिद की तरफ तशरीफ ला रहे हैं। गजब की सूरत हाल ये है कि आपकी आवाज है वो जमीन से लगी भी जा रही है और आप सीधा चले गए मेंबर पर, और जो आपने खुतबा दिया उस खुतबे में आपने अच्छा सुनाया, उफे वालों तुम्हें खबर है, क्या तुम्हें खबर है कि शाम में एक यहूदी औरत के चादर को किसी मुसलमान ने हाथ लगाया। अगर कोई इस गम में मारा जाता है, मर जाता है इस गम में, तो हक पर जानिब है कि वो मर जाए। वो यहूदी है, मुजर्रम कलमा को मुसलमान है, उसके बावजूद सुनाते हैं इस औरत पे जुल्म हुआ है। अज़ीज़ान, इस इमामत को आप एक मर्तबा समझें, समझने के बाद आगे चले, सजा पड़े इमाम। मैं वहां से समझा कि हुसैन के बगैर
समझ भी नहीं सकता। अजीजान मन, हम कुरान को पढ़ते हैं खोल के, कुरान को हम देखते हैं और कुरान के बाद फिर अपने हालात को देखते हैं कि कुरान की इस आयते में आज का मुसलमान कैसा नजर आ रहा है, और उसके बाद अगर तफसीर हुई तो आप करबला को देख लें, आप समझ जाएंगे कि कुरान हम, और फिर आगे करबला की तरफ अगर आप जाएंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि हम किस जगह पर खड़े हैं। सलात पढ़ लेंगे, जरा गौर करें इस पर, जिन्हें जिन्हें इन्होंने एड किया है
साहब ये तकरीबन 8 या 9 मुहर्रम की बात है। तो शिवर इब्न जोशन आगे बढ़ा, उसने कहा ऊंची आवाज से, ऐना बनो जना, कहा है हमारे बांजे। अब जिनाबे उमुल बनीन कलाबिया से है और शिवर भी कलाबिया कबीले से है, कहा कहा है हमारे बांजे। जिनाबे अबुल फजल के दरबार से सर झुका, जब सर झुका दिया तब अब्दुल्ला हुसैन ने फरमाया कि अब्बास जाए और देखिए ये क्या कहना चाहते हैं। इमाम ने जब हुक्म दिया अब्बास चले। इस मुकालमे को मखातिर ने नोट किया है और ये सुनने की चीज है। साहब चले गए, वहां पहुंचे, कहा शिमर क्या बात है? तो कहा कि अब्बास मैं तुम्हारे लिए इतने ज़ियाद की तरफ से अमाननामे लेकर आया हूं, तो जो एक तरफ हुसैन से चल एक तरफ अब्बास के लिए अमाननामा। अब्बास के कलम उठाने वालों हुसैनिये के लिए हुसैन हुसैन कहके मातम करने वालों आज उस वक्त को देखो अब्बास ने जवाब क्या दिया। मैं आमतौर पर कहा करता हूं यह सद आशूरा की मजालसें भी आ रही हैं, जगह जगह से अलम बरामद होते हैं, तो ये अलम जो बरामद होते हैं मैं ये कहा करता हूं कि इस अलम को वो उठाए जिसमें बाजू कटाने का हौसला हो। इस सुलझना के साथ वो चले चाहे सर पटक के मर जाए लेकिन वफादारी का जज्बा हो। हम जाते हैं अलग को चूमते हैं गोया के हम अब्बास के हाथ पर बेअत करते हैं। हम ये जो जुलूस निकालते हैं ये जुलूस किस मकसद के लिए निकाले जाते हैं? इस पर भी अजीजों इस पर भी जवानों गौर करो कि ये जुलूस क्यों निकलता है। जब भी कहीं जंग होती है तो अलम पीछे होता है और लश्कर आगे होता है, यही सीरत है। हमारे जुलूसों में भी अलम पीछे होता है और जुलूस आगे होता है। अलम अब्बास की याद है, ये जुलूस ज़ैनब की याद है। जो जुलूस में शिरकत करते हैं इस ताकत के साथ शिरकत करें, अगर किसी वक्त यजीद वक्त के साथ बात करनी पड़ जाए तो जान को हथेली पर रख कर बात करने की जुरत अदा करें अपने लिए। अब्बास ने जवाब क्या दिया? अहले ईमान आज यही जवाब यूएसएफ को दें। अब्बास ने जवाब क्या दिया जब कहा अब्बास तुम्हारे लिए अमान नामा है? वो अब्बास जो भूखा भी है, वो अब्बास जो प्यासा भी है, वो या शिमर कह रहा है आ जाओ अब्बास तुम तो पानी पी लो, आ जाओ अब्बास तुम तो खाना खा लो। ये बात है ना कि आज हम तालीम देंगे, हम गुर्बत दूर करेंगे, तुम्हारी अय्याशियों का सामान फराहम करेंगे, बातें तो वही है। क्या फरमाया अब्बास ने? जुमला अब्बास का तारीख में आज याद रखिए, यहां से जाए। अब्बास ने कहा शमर तू जो अमान नामा लाया है तेरे अमान नामे पे लानत, लेकर आने वाले पे लानत, जिसने भेजा है उस पर लानत। अब्बास का कलम उठाने वालों आज है कोई यहां पे जो कहे यूएसए के इस एम लाने वाले अमरीकी अहलकारों पे लानत, अमरीका पर लानत? क्या बात है? हमारे जवान, ये जो जवान बैठे हुए इन्होंने आंखें खोली हैं,
तो जितने जुलूस निकले हैं उन जुलूसों में अमेरिका मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद। कम से कम जितना मुझे याद है 24 साल से हम अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। आज हम इतने गरीब नहीं हो गए, हम भूखे नहीं है, हम प्यासे नहीं है। मैं अल्पावे इख्तदार से भी यहाँ कहना चाहता हूँ, बड़ा करम इस नहुसत को जितना जल्द हो सकता है यहाँ से उठा लो, इससे पहले कि हम उठाएं इन चीजों को। ये जो तालीम है करबला की वो ये है कि नहीं, बातें के सामने हमें नहीं झुकना। निजाम इमामत ये है कि दोस्त और दुश्मन की पहचान हो। निजाम इमामत ये है कि जो रवैया इनके साथ होना चाहिए उस रवैये को हम फॉलो करें और अपनी जिंदगी में उस पर अमल करें। दुआ करता हूँ परवरदिगारा, जिस माना में हम हुसैन को मानते हैं, जो निजाम इमामत है उस पर अमल करने और उस निजाम को फॉलो करने की हमें तौफीक अता फरमा। खुदा बंदा परवरदिगारा हमारा ये आना, ये हमारी शिरकत, इसके लिए हमें तौफीक अता फरमा और इस वक्त दरगाह में मकबूल और मंजूर फरमा। और बारगाह इमामत में अपना कसीदा पेश करो।
एक दस्त की वो ऐसी जन्नत कर रहे रेगजार है करबला को बाग जन्नत कर रहे वो अगर लाखों यजीद उन पर है बारी एक उसे करबला में इतने हैदर ये वजाहत कर रहे ये कलाम है जनाब मोहम्मद साकिर साहब का जो उन्होंने जन साहब के लिए इसी मासिक में पेश की मैं आपकी जनाब साकिर साहब का जवाब देता हूँ यहाँ ऐसी साज और बारगाह है मामत में अपना दरबाना कदर पेश करें और बाबू समाज पाए इस साल साकिर साहब के दरबार की सजा जनाब क्रिकेट साकिर साहब बाबा समय समा करबला रूए इमामत का जलाल
करबला शान शहादत का कमाल वो सरे नेजे पे लाने हुसैन है मेरा महबूब रब्बे जलाल करबला हुए अमान का जलाल और कर दिया कुर्बान शश माह कसर कर दिया कुर्बान शश माह कसर है कोई तारीख में ऐसी मिसाल करबला हुए इमामत का जलाल हाय अकबर की जवानी और वो इसने जहाद हाय अकबर की जवानी और वो इसने जहाद मिसले अहमद खूब रो खुश मिसाल करबला है कि मौत के बाद न बाप बेटे का न मेरी अपने शोहर की और न औलाद औलाद का हम सब ने अपना अपने आवाज का जवाब दे रहे हैं खुदा ने ताला हमें अपनी मौत को याद रखने की तौफीक अता आमीन अल्लाह परवरदिगार इस बस्ती कौम के अंदर जो इत्तेहाद है परवरदिगार इसको और भी ज्यादा मजबूत कर आमीन अल्लाह परवरदिगार के नौजवान छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने आज यहाँ पे आके जो नाते पढ़े कसीदे पढ़े खुदा ने ताला हमारे और बच्चों को भी ऐसा करने की तौफीक अता आमीन आखिर में मैं आपसे गुजारिश करूंगा और हजरत जैनब से जब पूछा गया ए जैनब सबसे मुश्किल मरहला कौन सा था तो आपने फरमाया अश्शाम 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 इस बीवी पे हमारी जाने कुर्बान हो जैनब कुबरा पे हमारी जाने कुर्बान हो और अगर जैनब ना होती तो शायद हुसैन का पैगाम आज दुनिया तक न पहुंचता है अफसोस ये नबी की बहन 58 साल की उम्र में जिन मुश्किलात के अंदर उन्होंने हक व सदाकत का साथ दिया खुदावंद ताला या परवरदिगार मेरी माओ बहनों को भी ये ताकत दे कि वो आज के जमाने में जो हमारे दीन के दुश्मन है हम उसको गुजारे जनाब मोहम्मद अब्बास साहब ने जिन्होंने अजमल नजीर की नाकामी से मुतासर इनामदा किया और जनाब मोहम्मद हुसैन साहब ने तालिबान अब्बास के से जिनको अता हुई है इबादत हुसैन की तो इंसानियत की बात नहीं है ये दोस्तों इंसानियत की बात नहीं है ये दोस्तों मशहूर हश्र तक है रिसालत हुसैन की इंसानियत की बात नहीं है ये दोस्तों मशहूर हश्र तक है रिसालत हुसैन की अब क्या बचा है और किसी और के लिए अब क्या बचा है और किसी और के लिए सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की अब क्या बचा है अब क्या बचा है और किसी और के लिए सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की अब क्या बचा है और किसी और के लिए सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की और दो तरह मिसरे दिए थे तो ये तरह मैंने इसलिए मुंतखब की कि इस काफिये में मेरा अपना नाम भी आता है बशारत हुसैन साकी यही दुआ है हमारी बरोज हश हमको भी हो नसीब बशारत हुसैन की और अब क्या बचा है और किसी और के लिए सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की और होगी नसीब सबको शिफात हुसैन की मिलकर मना रहे हो विलादत हुसैन की
मुजाहिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मा मिन हरकतिन, और खिताब जो है कुमैल से, कुमैल जो साहेब असरार अली है, कोई मामूली जात नहीं कुमैल, उन्हीं से मुखातब करके आपने फरमाया या कुमैल किसी इरादे को हो, और इरादा जो है मोहताज किस चीज का, एक मारिफत का। अजीजानी कोई हरकत ऐसी नहीं जिसके आप एक मारिफत का मोहताज न हो। तो मेरा मौजू है कल सफर जियारत, तो अजीजानी आप देखें जियारत के हवाले से जब योम आशुरा आता है तो बेहतरीन अमल क्या है, ज़ियारत आशुरा। जब रोजे अरबईन आता है तो मुझे अमल है, तो सबसे बेहतरीन अमल क्या है, ज़ियारत आशुरा। अजीजा नगरानी ये तो गम के अय्याम में, लेकिन आप देखें ईदुल्लाह अकबर मुसलमानों की मुत्तफ़िका ईद, चाहे वो ईद उल फितर हो या ईद कुर्बान, उस दिन भी कुर्बानी के बाद जो सबसे बड़ी इबादत है वो क्या है, ज़ियारत इमाम हुसैन। अजीजा नगरानी हमारे लिए सबसे बड़ी ईद ईद गदीर, और ईद गदीर के दिन भी बहुत से अमाल, और उन तमाम अमाल का रूह है अजीरा। आप देखेंगे हमारी तारीख में तशय्यु की तारीख में तशय्यु की फरहंग और सकाफत ने जितनी अहमियत ज़ियारत को दी गई है, मेरे ख्याल में बहुत कम इबादत के लिए दी गई जो मुस्तहबात में से था, मुस्तहबात में से। ये इसका एक मुख्तसर सा तारीख था ज़ियारत के हवाले से। तो फलसफे ज़ियारत क्या है, तो मैंने अर्ज किया जिस तरह उन्हें मुखातब होते हुए मौला अमीर मोमिनीन ने फरमाया कोई हरकत ऐसी नहीं जिसमें तुम एक मारिफत का मुहताज न हो। अरे गिरानी मारिफत क्या चीज होती है, एक होता है शिनाख्त पहचान, जिसको उर्दू में लफ्जी तर्जुमा करते हैं पहचान शिनाख्त, एक है मारिफत। इन दोनों में आसमान और जमीन का फर्क है अजीजा निगरानी। हम समझते हैं कि हमने पहचान लिया, हमने शिनाख्त कर लिया तो यही काफी है, ऐसा नहीं है। नमाज के बारे में आप देखें, नमाज के बारे में आप देखें, नमाज नहीं होता जब तक नमाज की मारिफत न हो। रोजा नहीं होता जब तक रोजे की मारिफत न हो। इंसान उस वक्त तक नजात हासिल नहीं कर सकता जब तक रिसालत और इमामत की मारिफत न हो। और सबसे अहम बात ये कि कोई इबादत मकबूल नहीं होता जब तक खुदा की मारिफत न हो। मोहम्मद हम यही इश्क
اشتباه اور اسی غلطی میں مبتلا ہے کہ معرفت اور شناخت ایک ہے، جبکہ ایسا نہیں. معرفت کیا ہے؟ اس کی مختلف تشریحات اور تعریفیں کی گئی ہیں. سب سے مختصر، سب سے مفید اور سب سے شاد جو تعریف معرفت کی گئی ہے وہ ہے ضرورتوں کا احساس کرنا. معرفت کیا ہے؟ ضرورتوں کا احساس کرنا. ضرور آگہی کا تکلا ہوتا رہے گا، لگائے موت کو سینے سے احلا بن اثر دے. آپ نے سنا ہے نا شہزادہ قاسم نے کہا کہ موت آپ کو کیسا لگا، تو کہا شہد سے بھی میٹھا. احلا من اثر، لگائے موت کو سینے سے احلا من اثر کہہ کر، یہ وہ جملہ ہے جس کا تذکرہ ہوتا رہے گا. عرض کیا ہے؟ حسینی اور مصطفی حسین دوستی کیسی، حسینی اور مصطفی حسین دوستی کیسی، یہ وہ موضوع ہے جس پر تبصرہ ہوتا رہے گا. فضا میں پرچم عباس لہراتے رہیں گے، فضا میں پرچم عباس لہراتے رہیں گے، جہاں بھی دہر میں ذکر وفا ہوتا رہے گا، جہاں بھی دہر میں ذکر وفا ہوتا رہے گا. حسین مجھ سے ہی فرما کر نبی نے سب کو بتلایا، حسین مجھ سے ہی فرما کر نبی نے سب کو بتلایا، حسین کا بغض بغض مصطفیٰ ہوتا رہے گا، حسین کا بغض بغض مصطفیٰ ہوتا رہے گا. جہاں میں فکر شبیری کا جتنا ہو اثر زیادہ، جہاں میں فکر شبیری کا جتنا ہو اثر زیادہ، بساط ظلم کا یوں خاتمہ ہوتا رہے گا، بساط ظلم کا یوں خاتمہ ہوتا رہے گا. ضمیر و دین و ایمان کا لگے بازار جب لوگوں، ضمیر دین و ایمان کا لگے بازار جب لوگوں، وہاں عباس کا ذکر وفا ہوتا رہے گا، وہاں عباس کا ذکر وفا ہوتا رہے گا. حسین کے خون سے دین خدا زندہ ہوا ہے، حسین کے خون سے دین خدا زندہ ہوا ہے، حسین کے ذکر سے ذکر خدا ہوتا رہے گا، حسین کے ذکر سے ذکر خدا ہوتا رہے گا. نظام ظلم و باطل جہاں اور اہل حق کی ہو، نظام ظلم و باطل ہو جہاں اور اہل حق کی ہو، وہاں تکرار حرب کربلا ہوتا رہے گا. حرب کہتے ہیں جنگ کو، وہاں تکرار حرب کربلا ہوتا رہے گا. آخر شعر عرض ہے، جو دل سر چشمہ حب خدا و دین و قرآن، جو دل سر چشمہ حب خدا و دین و قرآن ہو، وہ دل شبیر کا ماتم سرا ہوتا رہے گا. کرم و برا کا تذکرہ، تذکرہ قربانی اہل وفا کا تذکرہ. جناب حضرت اسلام شیخ احمد علی صاحب آپ سے گفتگو فرما رہے تھے، اب میں مدحبانی کے لیے دعوت دیتا ہوں نوجوان مدحبان جناب شجاعت حسن. شجاعت حسن یہاں تشریف لائے اور بارگاہ امامت میں اپنا منفرد پیش کرے. اللہ سبحان صلی اللہ جلال جلال.
محمد مصطفی علی مرتضی خاتمۃ الزهرا سلام الله علیها حسن مصطفی سب سے قبا حسین شہید کربلا پنج دن کا ایٹم بم نار حیدر बोलो मकाम हुसैन के जन्नत हुसैन की
कौन हो मकाम हुसैन के जन्नत हुसैन की, कायम कहाँ नहीं है रियासत हुसैन की। कौन हो मकाम हुसैन के जन्नत हुसैन की, कायम कहाँ नहीं है रियासत हुसैन की। लारे उसको दौलत कौनैन मिल गई, लारे उसको दौलत कौनैन मिल गई, जिसके भी दिल में होगी मोहब्बत हुसैन की। और सब कुछ लुटा के दीने मोहम्मद बचा गए, सब कुछ लुटा के दीने मोहम्मद बचा गए, मोहताज हो गई है रिसालत हुसैन की। और हिस्से में आ गई है हिलाकत यजीद के, हिस्से में आ गई है हिलाकत यजीद के, मीरास बन गई है शहादत हुसैन की। और दरपेश फिर से बेहद बातिल है इन दिनों, दरपेश फिर से बेहद बातिल है इन दिनों, महसूस हो रही है जरूरत हुसैन की। और किरदार से जलाए चराए हुसैनियत, किरदार से जलाए चराए हुसैनियत, हासिल रहेगी हमको हिदायत हुसैन की। और कुरान से पूछ लो तो समझ आएगी तुम्हें, कुरान से पूछ लो तो तुम्हें आएगी समझ, मर्जी खुदा की ही है मशीयत हुसैन की। कुरान से पूछ लो तो समझ आएगी तुम्हें, मर्जी खुदा की ही है मशीयत हुसैन की। हम ही फकत नहीं है सनाफा हुसैन के, हम ही फकत नहीं है सनाफा हुसैन के, कुदसी भी कर रहे हैं तिलावत हुसैन की। और ना सिर्फ कुरान के बिखरे सब आयात देख लें, ना सिर्फ कुरान के बिखरे सब आयात देख लें, इनमें सकीना एक है आयत हुसैन की। ना सिर्फ कुरान के बिखरे सब आयात देख लें, इनमें सकीना एक है आयत हुसैन की। और गिरा लगाए दे देंगे ये मलक भी शहादत सुजूद में, दे देंगे ये मलक भी शहादत सुजूद में, सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की। और मतलब पेश करता हूँ, सौदा नगर जमीन का हर हाल में रविश, सौदा नगर जमीन का हर हाल में रविश, है तेरे पास ये तो अमानत हुसैन की। सौदा नगर जमीन का हर हाल में रविश, है तेरे पास ये तो अमानत हुसैन की। दोनों मकान हुसैन के जन्नत हुसैन की, कायम कहाँ नहीं है रियासत हुसैन की। लारे उसको दौलत कोने मिल गई, जिसके दिल में जिसकी दिल में होगी मोहब्बत हुसैन की। ये बिना हसन मनीषा हमारे नन्हे नाजवान अजमल नसीब की लापारी से मुतासर होकर जनाब मास्टर मोहम्मद तकी साहब आस्थाना के पास खतना अता किया है। जनाब बाबा साहिब मुर्तजा हुसैनी ने शुजात हसन के लिए पांच फुट का खतना, एक और मोमिन ने भी शुजात हसन के लिए इलाज किया है। साथ ही मैं ये खुशखबरी भी सुनाऊँ कि नन्हे नाजवान मनखब खान शुजात हसन की मनखब खानी से इंतहाई मुतासर होने के बाद जनाब मुहतरम ब्रिगेडियर जाकिर मोहम्मद जाकिर साहब ने शुजात हसन जब तक पढ़ता रहेगा उसके तमाम अहवाल बर्दाश्त करने का ऐलान किया। ये बुलंद मिला जिसको मिल गया, तुम्हें जो है अर्ज करता हूँ, ये भी तो है उसी को इनायत हुसैन। तो इसके साथ ही मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ शुजात हसन को, उम्मीद है कि आइंदा साल में इससे भी बेहतर मनखब खानी का मुजाहरा करेंगे और मौला की बारगाह से मजीद इनायत हासिल करते रहेंगे। साथ ही मैं दावत देता हूँ जनाब मोहतरम से कमजे बनी अमजद को कि वह तशरीफ लाए और वादा में अपना लड़का नाम करें सैद अमजद सिंह साहब। तकबीर
हाँ जान बंदगी है इबादत हुसैन की। मतलब हाँ जान बंदगी है इबादत हुसैन की, सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की। और पढ़ते थे रोज चेहरे शबीर मुस्तफ़ा, पढ़ते थे रोज चेहरे शबीर मुस्तफ़ा, जैसे कुरान की सूरह है सूरत हुसैन की। जैसे कुरान की सूरह है सूरत हुसैन की, और बोले हुसैन रख के जमीन पर जवान की लाश, बोले हुसैन रख के जमीन पर जवान की लाश, यारब कबूल कर ये है दौलत हुसैन की, यारब कबूल कर ये है दौलत हुसैन की। और दुनिया के ताज तक मेरी ठोकरों में है, दुनिया के ताज तक मेरी ठोकरों में है, ले ली है मैंने राह अकीदत हुसैन की। और राह बहिश्त ढूंढने वालों इधर तो आ, राह बहिश्त ढूंढने वालों इधर तो आ, इसके लिए जरूरी है उल्फत हुसैन की। और इससे बढ़ के होगी कयामत कहाँ की है, और इससे बढ़ के होगी कयामत कहाँ की है, जैनब की बेरिदाई कयामत हुसैन की। और नेजे से की तिलावत है कुरान हुसैन ने, शेर से नेजे से की तिलावत है कुरान हुसैन ने, करता कुरान भी है तिलावत हुसैन की, करता कुरान भी है तिलावत हुसैन की। ये तरह है सब्र शबीर के सजदे से ज़फ़रयाब हुआ, हल्के चश्म गमे शहर में जो बेताब हुआ, हल्के चश्म गमे शहर में जो बेताब हुआ, एक एक अश्क मेरा गोहर नायाब हुआ। और लाश अकबर के हुसैन इब्ने अली बोले हुसैन खलील, लाश अकबर के हुसैन इब्ने अली बोले खलील, देख शर्मिंदा ताबीर तेरा ख्वाब हुआ, देख शर्मिंदा ताबीर तेरा ख्वाब हुआ। और जाके ये वक्त के सब पाक यजीदों से कहो, जाके ये वक्त के सब पाक यजीदों से कहो, अश्क गम थम नहीं पाएगा जो सैलाब हुआ। और जब लानत का निशान बन गया आशूर के बाद, जब लानत का निशान बन गया आशूर के बाद, सब शबीर के सजदे से ज़फ़रयाब हुआ। और क्या ताज्जुब जो हुए खुद के सरदार हुसैन, क्या ताज्जुब जो हुए खुद के सरदार हुसैन, हो गई उसकी किरण जिस हो गई उसकी किरण जो गई महताब हुआ। और कुछ से छीना गया वो बाग फलक या जहरा, कुछ से छीना गया जो बाग फलक या जहरा, बाग जन्नत तेरे सत्ते में ही शादाब हुआ, बाग जन्नत तेरे सत्ते में ही शादाब हुआ। और मिल गई याद हमें शहर में खुशी यूं अमजद, मिल गई याद हमें शहर में खुशी यूं अमजद, याद सज्जाद में बीमार शफायाब हुआ। और आप सबके इजाज़त से तालक सलाम के सिर्फ दो शहर खास करता हूँ, क्योंकि शोरा ज़्यादा मसाद नहीं है। निकला है तखयुल सफर कर वो बला में, निकला है तखयुल सफर कर वो बला में, जलते हैं अकीदत के लिए तेज हवा में, जलते हैं अकीदत के लिए तेज हवा में। और शहजादी कौनैन रिदा छीन के भी सर से, शहजादी कौनैन रिदा छीन के भी सर से, थी चादर तकदीर के फानू से हया में, थी चादर तकदीर के फानू से हया में। और लहजे में अली के तेरे खुशबू से आया है, लहजे में अली के तेरे खुशबू से आया है, जैनब तेरी आवाज़ भी निकली है रिदा में, जैनब तेरी आवाज़ भी निकली है रिदा में। निकला है तखयुल सफर कर वो बला में। प्रोफेसर हसरत कमाल इलाही साहब को कि वो यहाँ तशरीफ लाए और वादा है माना इनको प्रोग्राम के अपना नजराने को पेश करें। जनाब प्रोफेसर हसरत कमाल इलाही साहब दो तहरीर मिसरे दिए गए थे, पहले तहरीर मिसरे पर चार अशआर हैं
उसके बाद व्यक्ति मंतवत दूसरे तालीम तीसरे पर है दर्ज है। तो पहला तालीम इसका था चल शबीर के सजदे से दफा याब हुआ। एक मरतबा नारे तकबीर आवाज में दूर पड़िए था अर्ज है सब शफीर के सजदे से जमाया हुआ ये मुकद्दर है। तो मतलब अर्ज है इश्क शफीर से जब मेरा इश्क शफीर से जब दिल मेरा शादाब हुआ इश्क शफीर से जब दिल मेरा शादाब हुआ मन कदर लिखने को खामा मेरा बेताब हुआ। मजलिस शाह में जिस जिसको भी ले आया नसीब मजलिस शाह में जिस जिसको भी ले आया नसीब बेकर खुरकुबाना साहेब आदाब हुआ। देखो ए अहले जहां मजलिस मातम का असर देखो ए अहले जहां मजलिस मातम का असर एक एक बच्चा यहां गोहर नायाब हुआ। देखो ए अहले जहां मजलिस मातम का असर एक एक बच्चा यहां गोहर नायाब हुआ। मकर से मिल गया शाह शहीदान से शहादत को कमाल मिल गया शाह शहीदान से शहादत को कमाल सब शबीर के सजदे से जफर याब हुआ। अब तो बाकायदा मकतबा तरफ से इसका मिसरा है सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की। उर्दू शायरी में उसके आलम इम्कान में जितने कवाती हो सकते हैं उसमें सबसे ज्यादा कवाती इस काफिये पर है हिदायत रियासत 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 वगैरह पर। इस पर हजारों कवाती मौजूद हैं लेकिन बहुत मुख्तसर एक मतलब तय करने की कोशिश की है। तो मिसरा है सजदा हुसैन का है शहादत हुसैन की। वर्ज है रहमत की रोशनी है विलादत हुसैन की। रहमत की रोशनी है विलादत हुसैन की आलम में जो फिगन है हिदायत हुसैन की। अर्ज है कब्जा है ज़हन और कल्ब बशर पर हुसैन का। कब्जा है ज़हन और कल्ब बशर पर हुसैन का है पूरी कायनात रियासत हुसैन। दिल पर है जालिमों के हुकूमत यजीद के दिल पर है जालिमों के हुकूमत यजीद की है मोमिनों के सर पर रियासत हुसैन की। मुझे अभी पढ़ना
جوان اور مخیر حضرات ہوں, ہر قسم آفات عرضی و سماوی سے نیاز پوچھو. خدایا سولا ولا سے ذکور دن ولا سے ذکور سے درس یہ بھی اولاد کن اولاد سادی بھی کسے یا سناؤں گا یوم گاؤں تو بھی نصیب سازموں گا ایمان نا عزت نا طاقت دے دے سے تو رہا ہوں چھے دے بس جسمانہ نا امیر سنگے مستی ہے یہ دستنا سے خدا یا ہم قابل ہدایت یہ سنگے سمیت دستنا رہے ستھائی حسی سے نظام نابود دے وزی محفیل کو بھی نو نا پیش پیش کنو نے ہر کنگا ہر پنا احساس سم کے حساب سے ہے کون امین بھی انعام نیش لے مل پنا نا دعا بھی خدا یا کون لا یا صلاحیت پنا یا ایس دے آئے محمد پر یو پر جسے لہو اور ہر کس کی نظر بھی جسے علیان سو سے ہو Kadang lama sahaja ni, lalat dia hancur nak tu semua lalat tu je. Wan, tu je lalat tu sampit, lalat tu dia met. Batin tu sana, ya ni pun tu je hancur itu, hati lalat je. Dola, ngalas kat sampit, wanin pun sejambai tak met. شیر تھی فارسی کروا تھی جو ستا دو لیول دیگر میں جو یولا شہری دیگا نقشے کون و مکان آسائے دستان دے دینا رہا نقشے کون مکان آزاد سب کے دینر این مکین و این مکان آزاد سب کے دینر دین کامل شد آیان نیست محتاجی بیان این ادان و این نماز و این ادان آثار سب نے دینا رد دیگا یا نسخے ہو سے باقی نہ رہی جیسی نسیتا تذکر کے جناب آجی موسیقی سا دا مزول لکھے بھی اپول لابو سے اسی ہے خدا یا بحق محمد و آل محمد مذہبی صاحب اور بدستانی علماء کو میں سردوئیں سرمایہ ان پر جب خود صحیحات کامل شہر سے آئندہ کی مجالیس کو میں مقید کاری بھی شہر محمد کو میں مستقیر گئتی ہیں تو بھی شہر سے قرآن کی آیت کو میں تلاوت سے اقضا یا تدر بغول القرآن اینا دیمیون سی قرآنیم تدکل بے مینا سنگا بے مینا یا تسلیم کن لیا آس جمعت آنسیر اپس آیا دلدہ قرآن قرآن آیا دیمیون سی سنین دا یا نیم قرآنیم سنگا بے مینا یا سنین کن لیا آس جمعت آنسیر جمعت آنسیر کو گے مستق یا مذہب سیگنے جیسے کو لیس دوگے سے دن تم جی بیٹی نا دی مذہبی مین دے پڑھو دے مذہبی پڑھو مجھے آجی بھی چیاس نا بھی بس نا بھی آمد حالان کی قرآن سی جیسا نوات حرشی ایوار یا رجین یا تمیون او قوم یا تمیون احسنا شام وزا دیگلا یعنی تم جس سے تین پر احتمال آنے مالو خدا سی بیسکت میند کہ بلالا نا بھی سنا دینا لی احموی تامین دے سے تھا دے تم انہا چک یعنی جاہی بھی شیر سب آدھی بھی شیر سب سیر سب سب مندے گھائی نا دے سو دیو آنا
बंदों में हम तैयार सो जना स्वीट चा बना कर नंदी सिंह ये अमीर सारे मुसलमान से खुशी कर बोलते खुशी बात है ना बुदान बात की बात दे दे ना मालिक को इसे खुशी मालिक को इसे दे क्या ये खुशी है दूसरे चल रही अरे बनो तो ख्याल में क्यों आते हो ना खुदा ही बंदा ही नहीं मंकी खुशी खुदा ही नहीं बोलती खुदा ही बंदा भी खुशी है क्या ना काम नहीं कर काम ये ऊपर धाम बनाई बंदा मैंने तो ये दुआ क्यों खुशो खुशो बनाई मैंने तो ये तो अनाली जो आप की पोस्टों सो सदा नाम तो ना चाहिए बोलो सो सदा मैं निंगी स्किल ना चाहिए बोलो काम तो यहाँ जीवित होना क्या यहाँ मर्जी तो खुदा खुदी बंदा रोमन वालों के दिमाग में भी सही तो आ यानी तो करो ठीक नहीं तो इसलिए पढ़ो सही इतनी है जाको तो यानी सिर्फ खुदा ने जैसे वास्ते या फिर को मंदर अत्याग मिल गुजरना मंदर ऐसा भी अत्याग गुजरना क्या धर्म बताऊँ ना धर्म मर्जा को बांस भी है तो यार क्या ये जो कुछ भी रहता है जो सो यानी इंसान ये सबका नबिया मजाक ही मुझका लोग बात ही बोले ना गाड़ी उड़ पची ना वो मंजूर कर दो मैं तीनों से करो ठीक है तो ना ये करो ना लो गाड़ी उड़ पची तो नहीं मैं दे गाड़ी उड़ तो चाहे तो तू लगे अम्मी दे गाड़ी उड़ तो कोलो ठीक रहती दे गाड़ी उड़ तो आधा मंजिल में नौसर ये घर भी गाड़ी उड़ तो सहना मसल कपड़ा दे सुनकी अगर ये बिल पर वर्जी से ध्यान रखी तो हम दोगे ये सुजुकी भी जो सर आवा मेरे ने भी दर से हमें यूँ कहा था जाकर जाने तो यार फिर भी मजहबी हथियार जो बरती कि तमाम दुनिया का आखिर अपनी मुश्किलात को इस बता के धोएं मकोसी जाना है तो मैं सब कुछ से जब तालों की रखी दुनिया के मशाकिल कुन हर जाला बाबू हवाई जो है शिकायत यम समय बसों की शिकायत
زنده تبوی نو پیغمبر استوب سنچو فکی ریس کفیم تمام خواهد رو بمین من در وقتی شده کن پاکش مزم نهی بستیم بود مزیاییم دو کلام تأثیر به دوست داره
को बयान कयामत अल्लाह को असर ये सलीमान को जिस पर चीज की कुरान ने अहदीबे पैगंबर जी अबे असर अहद आयत तकरून अल कुरान अम अला कुदूब अल अफवालहा अगर स्टीम पूरी हजना को समझ के सुनाले आल मोहम्मद किरदार पूरी हजना ले जाती इन के पहला आल मोहम्मद सी अली या अली सी 55 साल या पैगंबर भी अपनी जिंदगी में से जितना दिया तो बस के ने जस्टिस की पैगंबर ला याने या अली या जो चार दस या जो चार दस जब भी मौका नवीन बिन अली नवी तारीख से पैगंबर ला नवीन माने ये कि राग और फिल्म मुसलमान दूंगा और आने मुताबिक यानी और आने या और आने अमर अली से अमर डालना और आने अली सुन अली जगात जुमना इन्होंने वाली मुकदमा ना दिया सुन अली से सरकार दिन बना आया ही नगर ना दिया सुन तो इच्छिल भाई पे ना तो खाओ जरी जे बड़े बड़े बुझा दे पे हमें क्या किसी सुन जगा जुमना याने क्यों लगा तुम भाष और भी सर मरा क्या अंदर जा बेचते हैं कुछ नाम या पे अंदर जा पोस्ट याने कौन के अजीब बीमारी थे ये तो आवाज दे रहा है इमाम हुसैन ने मुताबिक पता
अगर
रंग देती है हिना पत्थर में पिस जाने की बात, मर्तबा पाता है इंसान तो करें खाने की बात। या अगर बयान करता मत तवज्जो दिए सकता है हजरत यूसुफ और वो चीज जो जना अली फजील जो है नूर बाप से है दालियम ये हलावा का बस को तो बोला दो के नाम यूसुफ फिरौन की बात से गोल मोला या दिया फिरौन की साथ ही खुदे जो कुछ नहीं है सुन रहा सारा का ये बोल मोई क्या ये बोल मोई छाप बोल बोल मोई या बुक मुझे मुझे भी पुन का बोल लेकिन यह बोल मैं यूसुफी या कोई उपयोग लगा ना ना भी पुकार ले ये जो मैं धान निकाल बोला यूसी भी तीन दिनों में आलू निकाल बोला तीन दिनों में ये यूसी भी बोल मैं ना मैं बोल उस ओं से आलू निकाल करता हूँ तो ये तीन बारों अब ये धान में वो धान यूपु लो सिर्फ आज यूपु कर रहा हूँ निकाल मो लो तुम ने धान निकाल Yeah.
समाज की बात नहीं,
माहिरीन कहते हैं दो घंटे से ज़्यादा किसी चीज़ पे अगर हम नज़र जमा कर रखे देखते रहे देखते रहे दो घंटे के बाद वो वही फासला भी था। इसी तरह इंसान के दिले भी जैसा अभी अल्लाह शेख अंसारी के साथ हमारी अभी गुफ्तगू हो रही है कि दिल भी यही आप फिक्र करते हैं सोचते हैं किसी मकसद में किसी मतलब में गौर करते गौर करते गौर करते दो घंटे के बाद फिर दिल और उसमें वक्फे की ज़रूरत है। नहाज़ अल-क़ुलूब मौला फरमाते हैं ये दिल जो है तमुल लो कमा तमिल लो लगता जैसे इंसान का जिस्म थक जाता है दिल भी क्या होता है थक जाता है। अगर आप थोड़ी सी तवज्जो के साथ सुन लीजिए ये जुमला हमारे उलमाए किराम ऋषि बनते हैं उन्हें शर्तिया जिसे कहते हैं या है एक चीज़ की फराही तो फराही पर दूसरी चीज़ जो है एक दो जल्द दो क्या होगा चार इजा सलाह दिल खास सा सलाह दिल आम खवास हर माशरे में हर दौर में दौरे नबवी हो इससे पहले हो दौरे खुलाफा हो दौरे अइमे अहार हो फी जमाना हो ता इला यौमिल क़ियामा ये एक साबिता है। जब खवास सही होंगे आप उन्हें मौला अमीर अल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं जब खवास सुधर जाते हैं खवास सही होंगे सलाहतिल आमा आमुन नास आवाम खुद बहुत क्या हो जाएंगे माशरे की खराबी माशरे की बर्बादी इसके लिए अवामिल बहुत ये जो अहादीस में और इस हदीस में जो मौला अमीर अल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं वो बुनियादी जो फैक्टर है जो आमिल है जो उसकी शरा फरमाते हैं खवास हर दौर में माशरे बिगाड़ हो बेहतरी हो सबसे ज्यादा जो है वो इन्हीं के खवास होता है एक ग्रोह छोटा लेकिन इंतहाई सियासत कौन है ये पुराने जमाने में तो दो ही ग्रोह पर मुश्तमिल होते थे दो ही ग्रोह मुश्तमिल होता था क्या हवास एक जो थे उलमा और दूसरे उम्मत इसीलिए खत्म मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हवास में शामिल हो जाए
और मुख्तलिफ कौमी तंजीमें, मुख्तलिफ तंजीमें, छोटी मोटी मजहबी तंजीमें, ये भी अपने आप को माशरे में इजहार वजूद करना चाहते हैं, ये भी चाहते हैं, और अपने जो मशहूर है उसको उसकी फैलाव के लिए कोशिश करते हैं। ये सारे इस दौर में, हमारे इस दौर में, इस जमाने में सारे क्या है, खवास है, बेचारे आवाम इन्हीं के जेर असर। तो मौला का जो इरशाद है, हम इन तमाम पे तकदीर करते जाएंगे, इस हदीस का जो मफहूम है वो सही तौर पर हमारे जेहन में आ जाएगा। इज़ा सलाहतिल खास, जब खवास सही होंगे सलाहतिल, नतीजा यही हो गया कि मुआशरे में जो औसत बेहतरी है, या यूं कही आपको हमारे जोन में रिमोट कंट्रोल मुआशरे का किसके हाथ में, आवाम के हाथ में है नहीं, किसके हाथ में, खवास के हाथ में। इनमें अक्सरियत अगर अच्छे हों माशरा अच्छा होगा, इनमें अक्सरियत अगर खराब माशरा क्या होगा, खराब होगा। दो जरबे दो तारीख भी नहीं बताती है हमें, मक्के के जो खवास थे जिसे हमारे उलमा या तारीख में सनादीद कुरैश कहते हैं, जो सनादीद कुरैश, ये जो कुरैश के जो अजीम शख्सियात मुअस्सिर अबू लहब, अबू सुफियान, अबू जहल, फलान फलान फलान, जब खवास बिगड़ गए, खवास मुनहरिफ हो गए, बुत परस्त थे, मान परस्त थे, जाह परस्त थे, अपनी शोहरत, अपनी चौड़ाहट को बरकरार रखने के लिए हर चीज उस पर कुर्बान करने के लिए लोग हाजिर थे, हत्ता अपनी रिश्तेदारियां अबू लहब जो है हुजूर ख़त्मे वरसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या क्या। तो ये माशरा देखें, इसके तनाजुर में मदीने मुनव्वरा में तरबियत की वजह से खवास, अच्छे अच्छे खवास पैदा हो गए। उन्होंने दावत दी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तशरीफ ले गए, इस्लाम का नूर कहाँ से फैला, मदीने से फैला, वहां उसने क्या किरदार किया, ये खवास था, मदीने मुनव्वरा खवास था। इसी तरह वाकया करबला में भी आप जाते हैं, दूसरे वाकया आप थोड़ा सा तजिया कीजिए, तहरीर कीजिए, तारीख को या फलसफे तारीख है उसको थोड़ा सा ज़ाहिराना नजर करने से ये चीज़ें वाज़ह हो जाती है, इंसान के सामने खुल जाती है चीज़ें। वाकया करबला में खवास थे इराक में, कुछ तो इंतहाई मुखलिस थे लेकिन असलियत जो है वो इब्नुल वक्त थे, माल परस्त थे, चाह परस्त थे, हुजूर के हुजूर भेजे फर्जंद रसूल की खिदमत में। यही लोग थे, ये कहते थे कि आप तशरीफ लाए, निजाम में इस्लामी हम निजाम शरीयत जो है आप ही के वजूद बाबरकत से, इमामत के तवसुत से हम दुनिया को फैलाएंगे, हम कुर्बानी देने के लिए हाजिर है। इतने हजारों लोग जो है वो आवाम शारू पर ना तो है, आपकी खिदमत में हाजिर हैं मुद्दत के लिए, आप तमाम ये तमाम करने के लिए ये जो सिलसिला था आपने शुरू किया। तो बाद में यही लोग थे ना, वो जो मुखलिस थे कम थे, दीनदार दीन शिनास कम थे, और ये जो करबला के मैदान में आए 30,000 का जो फौज का जो मजमा है वो किसने तैयार किया, इसीलिए फर्जंद रसूल ने करबला के मैदान में खिताब फरमाते हुए फरमाया, ए हजरत ए अशरफुल मक्केस, ए हराम, ए दस्तान, क्या तुम लोगों ने खुतूब नहीं देखे। पहले भी मैंने आज बात पहले ही आपके सामने बात की थी, क्या कहते हैं अवामिल मुहर्रिका बहुत होते हैं, बुनियादी वो है खवास, वो यही एक सिलसिला है मेरे दोस्तों हमारे साथ, बल्कि ज्यादा है। अब ये मीडिया की तवज्जो से बहुत आसानियां इन खवास के लिए, बेहतरी के लिए भी, खराबी के लिए भी, सारी चीजें हैं हमारे सामने। वो अगर इजाजत देता कुछ और भी मिसालें आपके सामने पेश करता, तो यह है हमारे इस वक्त भी यही है।
हमारे सामने मुआशरे में उलमा जो अमा अमायरी ने शहर हर शहर के जी असर शख्सियत अगर बल्तिस्तान का मुआशरा इस खत्ते में जो बसने वाले जो लोग चाहे जिस मकते फिक्र से ताल्लुक रखने वाले हों क्यों जो जो अली हमारे आवा साफ फरमा रहे थे कि उलमा परस्त ज्यादा चाहने वाले परस्त से नहीं परस्त से नहीं जैसे जन परस्त होता है जन परस्त होता है ये बड़ा परस्त होता है यानी ज्यादा से ज्यादा उलमा को चाहते हैं चलो उलमा की यहाँ पर मार दिया उलमा के तो यहाँ